Hi students, this is Amrit and welcome back to my channel. So today we are going to talk about the linking words that are also called the connectors. These linking words or connectors are really very important in the Ielts exam. So today we will discuss about these all important linking words. So our first word is but. Okay, why we use the what and where we use the word? We use the what for the contrasting of words. When we have one sentence and we have to connect that sentence to the another sentence, then we use the but in between of these sentences. और बेसिकली हम क्या करते हैं, हम दो sentences को आपस में contrast करने के लिए but यूज करते हैं. For example, okay, I love to eat healthy food but I hate the junk food. Yeah, I don't like the junk food. Okay, so here we use the word but to contrast those two sentences. Okay, so ये यहाँ पे हमने किया बट को यूज किया है दो सेंटेंसेस को कंट्रास्ट करने के लिए. So instead of using the word but, what are the other words which we can use? There are some type of other words like although, however, nevertheless, or nonetheless, and despite or in spite of. Okay, so these are the words which we basically can use the instead of what but. Okay, so but की जगह पे हम ये वाले words are जो use कर सकते हैं. So before using these linking words, there are two main points that we have to remember. The first point is the place where we have to place or where we can put these words. Okay, so we can put these words in the middle of the sentence or in the beginning of the sentence. These are very important things that we have to remember. Okay, so if we put the but or although or however in the beginning of the sentence, and when our one sentence complete and we will start the next sentence, so between that sentences we put the what we put the comma. Okay, so what are that two main points which we need to remember? The first point is where we can put these words. Okay, we can put these words in the beginning of the sentence, or we can use these words in the middle of the sentence. Okay, middle of two sentences. So कंट्रास्ट करने के लिए या तो हम बिल्कुल स्टार्टिंग में ये हमने हमारे कनेक्टर्स यूज कर सकते हैं या लिंकिंग वर्ड यूज कर सकते हैं, या फिर हम क्या करेंगे इन द मिडल ऑफ sentence. Another important thing is punctuation, where we can put the comma, where we can put the full stop or semicolon. Okay, so punctuation is also very important. Our first word which we can use instead of but, that is although. So we can use the although in the beginning of the sentence and in the middle of the sentence also. Okay, whenever however, we can also use the however word. Okay, when we write the overall of our writing essay, जब भी हम अपना ओवरऑल करते हैं राइटिंग ऐसे में, तो हम क्या करते हैं अल्दो एंड बट, अल्दो बट या अल्दो येट लगाते हैं. ठीक है, ये अल्दो और हाउएवर, दीज टू वर्ड्स आर द सेम मीनिंग. अल्दो का मतलब क्या होता है हालांकि, हाउएवर मीन्स हालांकि. ठीक है, कि हालांकि ये हो रहा है बट फिर भी इसके साथ है जो ये भी हो रहा है. ठीक है, when we use the word although or however, when we use the word in although or however in the middle of the sentence, we use when we have to when we need to write something very very important. जब भी हम कुछ very बहुत ही ज़्यादा important बात के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो हम क्या करते हैं however लगाते हैं. मतलब कुछ भी sentence के बिल्कुल middle में क्या करते हैं हम however लगाते हैं. For example, I go to the airport 2 hours early. However, my flight was delayed. Okay, I go to the airport 2 hours early. However, my flight was delayed. सो यहाँ पे क्या किया है हमने however जो मिडिल ऑफ द सेंटेंस लगाया है. तो यहाँ पे क्या है कि जब भी आप बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कर रहे हो, आप बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहे हो कि मेरी फ़्लाइट है जो, मैं वहाँ पे एयरपोर्ट में मैं 2 आवर्स जल्दी पहुँच गया था,
बट फिर भी मेरी फ्लाइट है जो वो डिले हो गई थी, ठीक है। इसके बारे में जब भी हम हाउएवर लगाते हैं, हाउएवर लगाएंगे, अगर आपने स्टार्टिंग में हाउएवर लगा दिया तो हम नेक्स्ट सेंटेंस को स्टार्ट करने से पहले क्या लगाएंगे, कॉमा लगाएंगे और नेक्स्ट सेंटेंस स्टार्ट कर देंगे। अगर हमने एक हाउएवर या अल्दो जो इन द मिडल ऑफ द सेंटेंस पुट किया है, तो देन वी डोंट फॉरगेट टू पुट द full stop or semicolon before that writing that connector, okay, connector or linking word। जब भी हम although, however, nevertheless या nonetheless कुछ भी लिखते हैं, कोई भी कनेक्टर लिखते हैं, उससे पहले हमें या तो फुल स्टॉप लगाना है या फिर सेमीकॉलन लगाना है। सो इन बातों का आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। And next, the nevertheless or nonetheless, these words are also can use in the same way as we write the although, however, okay। जैसे ही हमने although और however को यूज किया है, ऐसे ही बिल्कुल ऐसे ही हमने क्या करना है, nonetheless और nevertheless, ये वाले वर्ड्स को, ये वाले कनेक्टर्स और लिंकिंग वर्ड्स का भी सेम ही यूज करना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, द आइल्स टेस्ट ऑफ लास्ट मंथ वाज क्वाइट डिफिकल्ट। हम क्या करेंगे, उसके बाद सेमीकॉलन पुट करेंगे या फिर फुल स्टॉप पुट करेंगे, देन वी यूज द कनेक्टर और लिंकिंग वर्ड। नेवरदलेस ही गॉट 8 bands। कि आइल्स का एग्ज़ाम है जो हालांकि जो आइल्स का एग्ज़ाम था लास्ट मंथ का, वो बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट था, फिर भी उसने क्या किया, ही गॉट 8 bands, ओके। नेवरदलेस का मीनिंग क्या होता है, फिर भी, ठीक है। कि अगर उसका एग्जाम बहुत ही डिफिकल्ट था, द एग्जाम वाज क्वाइट डिफिकल्ट, नेवरदलेस ही गॉट 8 bands, फिर भी उसके 8 bands आ गए, ठीक है। हमने क्या किया था, इन मिडल ऑफ द सेंटेंस हमने ये वर्ड को यूज किया, उसके पहले या तो हमने सेमीकॉलन पुट कर दिया या फिर फुल स्टॉप पुट कर दिया, ठीक है। इससे क्या होगा, आपके वर्ड की जो ब्यूटी है, आपके सेंटेंस की ब्यूटी भी इन्हांस होगी और आपके बैन भी इन्हांस होंगी, ओके। So next word is in despite of, okay। ये despite भी हम we can write only despite, okay। So despite का मीनिंग क्या होता है, दे बावजूद, मतलब ये बात होने के बावजूद भी हम ये वाली बात कर रहे हैं या कुछ भी, ठीक है। इसका मीनिंग होता है दे बावजूद, ओके। Next word is despite of or in despite in despite of, okay। So when we write the in despite or despite, there is a little bit difference in the form of grammar। So जब भी हम despite word use करते हैं या फिर in despite of word use करते हैं, grammatical form में so इसको लिखने में थोड़ा सा difference आता है। Like in other words, how we write the other sentences, first हम क्या लिखते हैं, subject, then verb, then क्या लिखते हैं, object और complement, ठीक है। सो इसमें क्या करना है, हमने इसमें जो हमारा सब्जेक्ट आएगा वो एक सेंटेंसेस को कंप्लीट करके देन वी अप्लाई द कॉमा, एंड आफ्टर दैट जो हमारा नेक्स्ट सेंटेंस होगा उसमें हमारा सब्जेक्ट जाएगा, ठीक है। सो सब्जेक्ट प्लस वर्ब है जो वो स्टार्टिंग में नहीं आएंगे। फॉर एग्जाम्पल, पहले मैं आपको सिंपल वर्ड्स बताती हूँ, सिंपल सेंटेंस बना के दिखाती हूँ कि जैसे हम सिंपल सेंटेंस कैसे बनाते हैं, पहले सब्जेक्ट वर्ब प्लस कॉम्प्लीमेंट या फिर ऑब्जेक्ट, ओके। सो फॉर एग्जाम्पल, ऑल्दो दिस पीस ऑफ राइटिंग कैन इंस्पायर सम पीपल, ये हमारा सिंपल वर्ड हो गया। ऑल्दो दिस पीस ऑफ राइटिंग हमारा सब्जेक्ट हो गया, कैन इंस्पायर हमारा वर्ब हो गया, सम पीपल क्या हो गया, हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। ये तो हो गया हमारा सिंपल सेंटेंस। ऐसे ही हम सभी सेंटेंस को राइट करते हैं। बट इन द केस ऑफ डिस्पाइट और इन डिस्पाइट ऑफ, देयर इज सम डिफरेंस ऑफ हाउ वी कैन राइट द डिस्पाइट सेंटेंस। वी कैन राइट डिस्पाइट पुशिंग देमसेल्फ to the limits, comma, some people may not achieve their goals। So here the word pushing word आ गया, those themselves to the limits। So ये हमने लिख दिया, उसके बाद हमने कॉमा अप्लाई किया, some people may not achieve their goals। some people, कॉमा जो हमारा सब्जेक्ट था वो कहाँ चला गया, कॉमा के बाद नेक्स्ट सेंटेंस के साथ है जो हमारा सब्जेक्ट चला गया, उसके बाद ही हमारा वर्ब आया है, ठीक है। सो ये इसके इन डिस्पाइट और डिस्पाइट जब भी हम वर्ड यूज कर सकते हैं, तो इसमें हमें इस बात का जरूर ध्यान रखना होगा कि हम इसे सब्जेक्ट और प्लस वर्ब जो इसमें पहले नहीं लगाएंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट वर्ड व्हाट वी कैन राइट
instead of but we can write while, whereas, whilst, and on the other hand, or in contrast. So these are the words which also we can write. For example, I believe I believe that this diet can help the people to reduce the weight, while the major drawback is it can lead to some diseases. कि मैं बिलीव करता हूँ कि ये डाइट है ये बहुत ही बेनिफिशियल होगी या रिड्यूस करेगी वेट को, बट यहाँ पे सॉरी वाइल यहाँ पे इसकी कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं जो कि डिसीजेस भी क्रिएट करती हैं, ये क्रिएट करती हैं या फिर एलिमेंट्स जो क्रिएट करती हैं, ठीक है। सो इसमें हम बता रहे हैं कि अगर ऐसा हो रहा है तो उसके साथ ऐसा भी हो रहा है। जब भी हम ऐसे बात करते हैं तो उसके कंपैरिजन कर रहे हैं हम टू सेंटेंसेस के बीच में, तो हम क्या यूज करेंगे, वाइल। इसी बिल्कुल सेम वे से हम वेयर एज यूज करेंगे, वाइलेस्ट यूज करेंगे, ऑन दी अदर हैंड यूज कर सकते हैं। सेम तरीके से, बिल्कुल सेम तरीके से हम इन सेम वे से ही हम बाकी सारे वर्ड्स जो यूज करेंगे, ठीक है। और आवर नेक्स्ट वर्ड इज एंड की वर्ड, एंड इज ऑल्सो अ लिंकिंग वर्ड और कनेक्टर। एंड की जगह पे हम क्या यूज कर सकते हैं, वी कैन राइट, देयर आर मेनी टाइप ऑफ वर्ड्स दैट वी कैन राइट इंस्टेड ऑफ एंड, सच एज along with, together with, as well as, or we can write the besides, okay। ये वर्ड्स जो हम कैसे लिख सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल he broke the window as well as destroying the wall, ठीक है। सो यहाँ पे हमने क्या कनेक्टर यूज कर लिया, एज वेल एज। ये भी हम एंड की जगह पे यूज कर सकते हैं। उसने विंडो तो ब्रोक की है, एज वेल उसने क्या किया है, डिस्ट्रॉय, वॉल को भी डिस्ट्रॉय कर दिया है, ठीक है। मतलब उसने विंडो एंड वॉल दोनों को ही डिस्ट्रॉय कर दिया है। यहाँ पे एंड की जगह पे हम कौन सा कनेक्टर हमने यूज किया है, एज वेल एज। नेक्स्ट along with, how can we write the along with sentence, we can use along with the, और बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने as well as यूज किया, जैसे हम and यूज कर सकते हैं, उसी तरह ही हम together और along with the जो यूज करेंगे। So if I hope you all understand all these linking words. If anyone having any problem, they can comment me or they can WhatsApp me in the given number, okay। So if anyone is interested in the individual speaking sessions or individual speaking classes, they can contact me, and for online classes of IELTS and any module they can also contact me on these numbers that are given below, okay। So thank you, students.